कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ कि रेलवे में जनरल क्लास का टिकट कैसे बुक कर सकते हैं, जो जनरल बोगी होता है। तो उसके बारे में आज आप सबको बताएंगे हम। तो सबसे पहले जाना होगा आपको प्ले स्टोर में, और वहाँ से एक एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड करना होगा। उस एप्लीकेशन का नाम है यूटीएस ऐप करके। तो चलिए वो ऐप देखते हैं कैसा है क्या है। तो वो जो ऐप है वो मेरे में है पहले से, यूटीएस करके जो ऐप है, देखिए यहाँ पे है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे खुल के आ चुका है। तो यहाँ पे बुकिंग हिस्ट्री, कैंसिल टिकट, आर वॉलेट, प्रोफाइल, ये सब है। तो हम लोग पहले चलेंगे बुक टिकट पे। और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है नॉर्मल बुकिंग, क्विक बुकिंग, प्लेटफॉर्म टिकट, सीजन टिकट। तो हम लोग चलेंगे नॉर्मल बुकिंग पे। और देखिए यहाँ पे दिया हुआ है बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस, एक दूसरा है बुक एंड प्रिंट पेपर। तो देखिए दोस्तों, इसमें सबसे इजी जो है ऊपर वाला है, जो बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस है, क्योंकि आपको ये सिर्फ मोबाइल में ही रहेगा और आप मोबाइल में ही टिकट दिखा सकते हैं। और दूसरा है तो आपको प्रिंट आउट रखना होगा एक। तो चलिए हम लोग चलते हैं बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस पे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो आपका नियर का जो रेलवे स्टेशन होगा, वहाँ का स्टेशन आ जाएगा आपको ऑटोमेटिक। देखिए यहाँ पे आ चुका है, और जहाँ आपको जाना होगा वहाँ डाल दीजिए। चलिए मैं कोई ले लेता हूँ स्टेशन। और यहाँ पे डन कर देंगे। देखिए यहाँ पे आ चुका है पाटलिपुत्रा टू दानापुर। तो चलिए कोई भी यहाँ पे ले लेते हैं हम, ऊपर वाला टच करेंगे इस पर। उसके बाद देखिए यहाँ पे अडल्ट में कितना आप लोग हैं, एक बार में हम 4 टिकट बुक कर सकते हैं यहाँ से। तो चलिए यहाँ पे कोई बच्चा होगा तो वो भी डाल सकते हैं। और टाइप ऑफ जर्नी, रिटर्न भी आना चाहते हैं या सिर्फ जाना चाहते हैं। चलिए हम जर्नी ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया है ट्रेन टाइप। तो देखिए यहाँ पे दिया है ऑर्डिनरी, मेल एक्सप्रेस, सुपरफास्ट। जो आपकी ट्रेन होगी वो यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सेकंड क्लास का टिकट है या जनरल बोगी। और यहाँ पे दिया है पेमेंट टाइप। तो पेमेंट आपको रेलवे वॉलेट से करना चाहते उससे भी कर सकते हैं, या डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, या नेट बैंकिंग, यूपीआई, ये सबसे भी कर सकते हैं। तो चलिए हम दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे ओके करेंगे। देखिए दोस्तों, बस यहाँ से आपको सिर्फ पेमेंट करना होगा और टिकट आपके जो मोबाइल में आ जाएगा। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी, अगर अच्छी लगी तो कृपया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें। तो ठीक है दोस्तों, जय हिंद।